17वीं शताब्दी का ये मंदिर, मतलब गूगल से इन्फॉर्मेशन लिया भाई, ये 17वीं शताब्दी में बना था मंदिर, काफ़ी साल पुराना मंदिर है। और जब ये राजा थे ना, राजा जो यहाँ की आमेर के राजा थे, वो जब अपने किले को एक्सपेंड कर रहे थे तो उन्होंने मंदिर बनवाया था एज ए प्रोटेक्शन, ठीक है। और यहाँ पे क्या नाम है, हर रविवार को पूजा होती है, ये बटुक भैरव जी का मंदिर, और ये हर रविवार को यहाँ पे पूजा होती है। नज़र का धागा बांधते हैं और क्या नाम है, झाड़ा लगाते हैं। किसी को मान नज़र लगी हो या फिर कुछ और प्रॉब्लम हो हमारे साथ, तो ऐसे मान्यता वो ठीक हो जाता है। तो इस तरह से मंदिर दिखता है।